हेलो दोस्तों, वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। अस्पी टर्बोटेक CHD T35 4S यह 4 स्ट्रोक ब्रश कटर है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा यह 4 स्ट्रोक अस्पी का ब्रश कटर बिल्कुल नया है। यह ब्रश कटर बिल्कुल नया है, बिल्कुल न्यू है और स्टार्ट नहीं हो रहा है। 2 दिन पहले खरीदा गया था। चलिए स्विच को हम ऑन कर लेंगे। यह ब्रश कटर मशीन में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। अगर आपका भी ब्रश कटर बिल्कुल नया है और स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना चाहिए। ये देखिए, मैं एयर फिल्टर कवर को खोल रहा हूँ। एयर फिल्टर कवर खोलकर मैं एयर फिल्टर को बाहर निकालूंगा। यह फोम का एयर फिल्टर है। एयर फिल्टर आपको क्लीन करना चाहिए हर 10 घंटे में। जब भी आप मशीन को चलाएं 10 घंटा चलाने के बाद आपको एयर फिल्टर को क्लीन करना है। एयर फिल्टर क्लीन होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी मशीन को स्टार्ट करने से पहले या रिपेयरिंग करने से पहले चेक करना पड़ता है फ्यूल टैंक में फ्यूल। तो फ्यूल टैंक में फ्यूल देखा आपने भरा हुआ है। कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को हम इस तरह से प्रेस करेंगे। 8 से 10 बार हम प्रेस करेंगे। कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को आप इस तरह से प्रेस कीजिए। प्राइम बल्ब को प्रेस करते समय देख लीजिएगा प्राइम बल्ब फटा हुआ कटा हुआ डैमेज नहीं होना चाहिए। और पाइप भी चेक कर लीजिएगा, फ्यूल पाइप कटा हुआ फटा हुआ डैमेज नहीं होना चाहिए। चलिए स्टार्ट करके देखते हैं। यह 4 स्ट्रोक ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो हम चॉक का इस्तेमाल करेंगे। चॉक लीवर को हम ऊपर करेंगे। अभी मशीन चॉक में है। एयर फिल्टर इनसाइड कवर का देखिए हॉल बंद हो चुका है। अभी मशीन चॉक में है तो चलिए हम मशीन को चॉक में स्टार्ट करके देखेंगे। दोस्तों जैसा कि आपने देखा चॉक में ब्रश कटर स्टार्ट नहीं हो रहा है तो हम चॉक लीवर को नीचे करेंगे और फिर से स्टार्ट करके देखेंगे। यह ब्रश कटर मशीन में स्टार्टिंग का मोमेंट बिल्कुल भी नहीं है, स्टार्ट नहीं हो रहा है। 4 mm एलेंकी लेकर हम बोल्ट को खोलेंगे और टॉप कवर बाहर आ जाएगा। देखिए टॉप कवर बाहर आ चुका है। स्पार्क प्लग को खोलकर हम स्पार्क प्लग में करंट चेक करेंगे। स्पार्क प्लग का कैप इस तरह से निकाल लीजिए। प्लग रेंच होना चाहिए आपके पास। प्लग रेंच लेकर आप इस तरह से स्पार्क प्लग को खोलिए, खोलकर बाहर निकालिए और करंट चेक कीजिए। स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए। अगर करंट नहीं आएगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा। ये देखिए दोस्तों, ये है स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग का गैपिंग जो है वो बिल्कुल सही है और यह स्पार्क प्लग भी बिल्कुल नया है। आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए। कार्बन लगा हुआ है तो कार्बन को साफ़ कीजिए। स्पार्क प्लग बिल्कुल क्लीन होना चाहिए। स्पार्क प्लग में करंट चेक करने के लिए प्लग कैप में लगाना पड़ता है स्पार्क प्लग को। प्लग कैप के अंदर और इग्निशन कॉइल का जो वायर है उसमें स्प्रिंग लगा हुआ होना चाहिए। स्पार्क प्लग को टाइट करके लगाइए। स्पार्क प्लग टाइट होना चाहिए, लूज नहीं होना चाहिए। अब आपको करंट चेक करना है रिकॉइल स्टार्टर खींचकर। दोस्तों यहाँ पर आप गौर से देखिएगा, स्पार्क प्लग को गौर से देखिए, करंट नहीं आ रहा है। मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। स्पार्क प्लग को ध्यान से देखिए, स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है। दोस्तों जैसा कि आपने देखा स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है। देखिए दोस्तों, अगर स्पार्क प्लग में करंट नहीं आएगा तो मशीन स्टार्ट नहीं होगा। और ये मशीन इसलिए स्टार्ट नहीं हो रहा है क्योंकि स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है। स्पार्क प्लग का जो कैप है उसे हम खींचकर बाहर निकालेंगे। प्लग कैप को आप इस तरह से खींचकर बाहर निकालिए और डायरेक्ट इग्निशन कॉइल में करंट चेक कीजिए। इग्निशन कॉइल में करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है, डायरेक्ट करंट चेक करना है आपको। जैसा कि आपने देखा दोस्तों, इग्निशन कॉइल में करंट नहीं आ रहा है। अगर इग्निशन कॉइल में करंट नहीं आएगा तो स्पार्क प्लग में भी करंट नहीं आएगा। यह 4 स्ट्रोक ब्रश कटर मशीन का इग्निशन कॉइल शॉर्ट कर गया है, इग्निशन कॉइल डैमेज हो गया है। तो यह इग्निशन कॉइल को मैं चेंज करूंगा। एक नया इग्निशन कॉइल मैं इस मशीन में लगाऊंगा और मशीन को स्टार्ट करूंगा। आपके पास 2 स्ट्रोक ब्रश कटर है या 4 स्ट्रोक ब्रश कटर है, स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, स्टार्ट होकर मशीन बंद हो जाता है। ब्रश कटर स्टार्ट होकर बंद हो जाता है तो ऐसे में आपको चेक करना चाहिए स्पार्क प्लग का करंट। देखिए अगर स्पार्क प्लग में करंट कम आएगा तो मशीन स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। और अगर स्पार्क प्लग में करंट नहीं आएगा तो मशीन बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं होगा। तो आप सबसे पहले करंट चेक कर लीजिए, करंट आना चाहिए। करंट आ रहा है और स्टार्ट होकर बंद हो जाता है तो आप ऐसे में एक न्यू स्पार्क प्लग लगा कर देखिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है।
कई बार ऐसा हुआ है दोस्तों, स्पार्क प्लग में करंट कम आता है, मशीन स्टार्ट होकर बंद हो जाता है या रेस नहीं होता है, एक्सीलेटर प्रेस करने पर रेस नहीं होता है। स्पार्क प्लग चेंज करने से समस्या हल हो जाता है, तो आप चेंज करके देख लीजिए। एक नया स्पार्क प्लग लगा कर देखिए। 3 mm का एलेंकी लेकर इग्निशन कॉइल में 2 बोल्ट लगा हुआ है, एलेंकी बोल्ट है ये। एलेंकी बोल्ट को खोलकर आप बाहर निकालिए और उसके बाद न्यू इग्निशन कॉइल को फिट कीजिए, करंट आने लगेगा। यह मशीन भी बिल्कुल नया है और इग्निशन कॉइल भी बिल्कुल नया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये जो इग्निशन कॉइल है दोस्तों, यह शॉर्ट कर गया है, तो मैं इस मशीन में एक नया इग्निशन कॉइल लगाऊंगा और मशीन को स्टार्ट करूंगा। इग्निशन कॉइल लगाने से पहले आपको फ्लाईव्हील में एक विजिटिंग कार्ड लगाना है। यह विजिटिंग कार्ड बहुत ही पतला है, तो मैं इसे डबल करके लगा रहा हूं। किसी भी दुकान का विजिटिंग कार्ड लेकर आप इस तरह से फ्लाईव्हील में पहले लगाइए, उसके बाद इग्निशन कॉइल लगाइएगा। ये देखिए, ये मैग्नेट है, या फ्लाईव्हील में मैग्नेट है, देख सकते हैं। यहाँ पर आपको लगाना है विजिटिंग कार्ड, आपको इस तरह से लगाना है फ्लाईव्हील में। फ्लाईव्हील में विजिटिंग कार्ड लगाने के बाद आपको लगाना है इग्निशन कॉइल। ये देखिए, न्यू ब्रांड इग्निशन कॉइल है ये। मैं इस मशीन में एक न्यू इग्निशन कॉइल लगा रहा हूँ। इसका जो पुराना वाला इग्निशन कॉइल था वो शॉर्ट कर गया, तो मैं इस मशीन में एक न्यू इग्निशन कॉइल लगा रहा हूँ। क्या आपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह का आगे और भी वीडियो देखना चाहते हैं आप, तो हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दूसरा वाला जो एलेंकी बोल्ट आपको लगाना है, इसमें वायर लगाना है। वायर को लगाकर इग्निशन कॉइल का जो बोल्ट है उसे टाइट करना है। जब आप दोनों बोल्ट को फुल टाइट कर लें, फुल टाइट करने के बाद आपको विजिटिंग कार्ड को बाहर निकालना है। फ्लाईव्हील को इस तरह से घुमाइएगा तो विजिटिंग कार्ड आराम से निकाल पाइएगा। देखिए, आराम से निकल गया विजिटिंग कार्ड। फ्लाईव्हील और इग्निशन कॉइल के बीच में गैप होना बहुत ही ज़रूरी है। फ्लाईव्हील और इग्निशन कॉइल सटा हुआ नहीं होना चाहिए। आप इस तरह से फ्लाईव्हील को घुमाकर चेक कर लीजिए। फ्लाईव्हील और इग्निशन कॉइल एक दूसरे में सटा हुआ नहीं होना चाहिए। फ्लाईव्हील और इग्निशन कॉइल के बीच में गैप होना चाहिए। गैप होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर गैप नहीं रहेगा तो इग्निशन कॉइल और फ्लाईव्हील दोनों डैमेज हो जाएगा। दोस्तों, हमारे किसान मशीन यूट्यूब चैनल बेस्ट किसान मशीन में से एक है। कभी कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आपके पास लकड़ी काटने वाला चैन सॉ मशीन है, स्टार्ट नहीं हो रहा है या स्टार्ट होकर बंद हो जाता है, चैन सॉ मशीन रिपेयरिंग का आपको बहुत सारा वीडियो मिल जाएगा। आप उस वीडियो को देखकर अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। स्पार्क प्लग को फिर से हम प्लग कैप में लगाएंगे और करंट चेक करेंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ध्यान से देखिए, स्पार्क प्लग में करंट अब आ रहा है। न्यू इग्निशन कॉइल लगाने के बाद करंट आ रहा है। जैसा कि देखा दोस्तों आपने, स्पार्क प्लग में अब करंट आ रहा है। इस मशीन का जो इग्निशन कॉइल था वो शॉर्ट कर गया था, तो मैंने इस मशीन में एक न्यू इग्निशन कॉइल लगाया है। अब स्पार्क प्लग को टाइट करके हम मशीन को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, 4 स्टॉक ब्रश कटर मशीन में 100 ml इंजन ऑयल लगता है। 100 ml इंजन ऑयल होना चाहिए। आप अपने मशीन का इंजन में चेक कर लीजिए, इंजन में 100 ml इंजन ऑयल होना चाहिए। 20W40 इंजन ऑयल। चलिए स्टार्ट करके देखते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, इस मशीन का इग्निशन कॉइल शॉर्ट कर गया था। मैंने न्यू इग्निशन कॉइल इस मशीन में लगाया और मशीन स्टार्ट हो गया।
तो दोस्तों अगर आपका भी ब्रश कटर स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आप चेक कर सकते हैं। स्पार्क प्लग में आपको करंट चेक करना है। स्पार्क प्लग में करंट अगर नहीं आ रहा है तो आप एक न्यू स्पार्क प्लग लगा कर देखिए। न्यू स्पार्क प्लग लगाने के बाद भी करंट नहीं आ रहा है तो आपको चेक करना चाहिए इग्निशन कॉइल। इग्निशन कॉइल में करंट किस तरह से चेक करना है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो में अभी बताया था, उस तरह से आप चेक कीजिएगा। इग्निशन कॉइल में अगर करंट नहीं आ रहा है तो आपको चेंज करके देखना चाहिए इग्निशन कॉइल। अगर आपके मशीन में फोम का एयर फिल्टर लगा हुआ है तो आप पेट्रोल से वॉश कीजिए। हर 10 घंटे में आपको क्लीन करना है एयर फिल्टर। और अगर पेपर वाला एयर फिल्टर लगा हुआ है तो आप उसे एयर से क्लीन कीजिए। हर 10 घंटे में आपको क्लीन करना है एयर फिल्टर।